जंगल में एक शेर रहा करता था। शेर अब बूढ़ा हो चुका था। शेर के शरीर में इतनी ताकत नहीं थी कि शेर अपना शिकार खुद कर सके और अपना पेट भर सके। इसीलिए शेर ने जंगल में आज एक सभा बुलाई थी। सभा में जंगल के सारे पशु और पक्षी आए थे। देखो, मैंने आज ये सभा एक जरूरी बात आप सबको बताने के लिए बुलाई है। मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ। मेरे शरीर में इतनी ताकत नहीं है कि मैं अब शिकार कर कर अपना पेट भर सकूं। इसीलिए आज के बाद आप सब लोगों में से किसी एक पशु या पक्षी को मेरे पास रोजाना आना है। और अगर तुम लोगों ने कोई चालाकी की और टाइम पर नहीं पहुंचे तो मेरे शरीर में इतनी तो शक्ति है कि मैं तुम्हारे घर पर आकर तुम्हें मार दूंगा। शेर का मतलब ये था कि शेर को बैठे बिठाए भोजन मिलता रहे। शेर का ये ऐलान सुनकर सभी पशु और पक्षी चिंतित हो जाते हैं और शेर के जाने के बाद एक मीटिंग करते हैं। अरे भाइयों, अगर हम एक एक कर रोजाना शेर के पास जाएंगे तो हमारा जंगल कितनी जल्दी खाली हो जाएगा। हम में से कोई भी यहाँ नहीं बचेगा। हाँ, तुम सही कह रहे हो। इस मुसीबत का कोई ना कोई उपाय तो निकालना ही पड़ेगा। अरे भाइयों, मेरे पास एक योजना है। तुम सब चिंता मत करो। मैं तुम्हें कल के कल इस शेर से मुक्ति दिला दूंगी। अगले दिन चिड़िया शेर के पास शेर का भोजन बनने के लिए चली जाती है। शेर के पास चिड़िया थोड़ा सा लेट पहुंचती है, इसलिए शेर गुस्से में था और चिड़िया को बोलता है, चिड़िया, मैंने तुम्हें कल ही समझाया था कि मेरे पास टाइम से आना, कोई चालाकी नहीं चलेगी। तुम फिर भी टाइम से नहीं आई, अब आ रही हो इतना लेट। पता है मुझे कितनी भूख लगी है। मैं तो टाइम से ही निकली थी आपके पास आने के लिए। मुझे रास्ते में एक दूसरा शेर मिल गया। वो मुझसे बोल रहा था कि वो मुझे खाना चाहता है, लेकिन मैंने उसे बोल दिया कि तुम मुझे नहीं खा सकते। हमारे जंगल का शेर भूखा है, वो ही मुझे खाएगा। तो उसने मुझे बोला कि वो आपसे ज्यादा ताकतवर और शक्तिशाली है। क्या उसने ऐसा बोला? मुझसे ताकतवर और शक्तिशाली कोई नहीं है। कहाँ मिला तुम्हें वो शेर? चलो लेकर, अभी बताता हूँ उसे मैं कौन है शक्तिशाली और ताकतवर। चिड़िया अपने साथ शेर को लेकर नदी पर चली जाती है। जैसे ही शेर और चिड़िया नदी पर पहुंचते हैं, पीछे से हाथी आ जाता है और शेर को पानी में धक्का दे देता है। शेर पानी में डूबने लगता है और चिल्लाता है, बचाओ बचाओ, मैं पानी में डूब रहा हूँ, बचाओ जल्दी, वरना मैं मर जाऊंगा। हम सब मरे, इससे तो अच्छा है कि आप अकेले ही मर जाओ। आपको बचाएंगे तो आप हम सबको खा जाएंगे, इसलिए सबके मरने से अच्छा है आप अकेले ही मरो। ऐसे चिड़िया और हाथी शेर को पानी में धक्का देने के बाद वहां से आ जाते हैं और जंगल के सभी पशु और पक्षियों की जान बचा लेते हैं।